गाइस, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ पिछली वाली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वैसे मुझे बहुत लोगों ने कमेंट किया कि आपकी आवाज अच्छी नहीं आ रही थी, तो गाइस मैं फोन से ही रिकॉर्ड कर रहा था, इसलिए आवाज अच्छी नहीं आ रही थी। उसके लिए सॉरी, माफी चाहता हूँ। और हाँ, अभी मैं सुबह सुबह उठा हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे कि आज यहाँ की मौसम क्या बोलूं मैं, एक नंबर जबरदस्त लग रही है। आप जरा इस मौसम को देखिए। तो फ्रेंड्स, अभी भी हम इंतजार ही कर रहे हैं कब बारिश खत्म हो। पता नहीं बारिश कब खत्म होने वाली है, देखते हैं क्या होता है। आज तो दिन भर बारिश ही हो रही है। वैसे अभी टाइम हो रही है 1:30, मतलब 1:30 हो रहा है। और बारिश तो भाई मत ही पूछो यार, कितनी बारिश हो रही है, बहुत ही ज्यादा। पूरा एकदम मौसम भी वैसा ही है, पूरा बारिश बारिश। अभी भी बारिश आ रही है, देखिए क्या होता है, कब तक जाते हैं बाहर। और सोचा तो था कुछ इंटरेस्टिंग आपके लिए बनाऊं। इस जोर से आ रही है यार, क्या करे, बाहर आज जाना नहीं हो पाएगा लगता है ऐसे। क्या करें, देखो बारिश कितनी सारी आ रही है, कितनी जोर से। आज का व्लॉग लगता है यही खत्म होने वाला है। देखिए कब तक क्या होता है। ना लाइट्स है और ना ही बैटरी भी डाउन हो रही है फोन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेतिया व्लॉग। ये है हमारा शहर बेतिया। तो देखिए, वैसे कुछ ज्यादा डेवलप नहीं है, बट हाँ ठीक।
तो गाइस कैसा लगा हमारा आज का ब्लॉग? अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक